ये अनार है, कंधारी अनार। ये देखें माशाल्लाह कितना जबरदस्त अनार है ये देखें। हम्म ये अंगूर है, मोटा अंगूर जिंदा मनक्का बनता है। सुभान अल्लाह। ये खून बनाती है ये मौसमी, ब्लड मौसमी इसको कहते हैं। हाँ जी बेटा की रेट है ये? 250। हाँ जी 250। 250 कितों का अनार है? कंधार का। अच्छा लाल है दिखाना जरा। वाह जी वाह क्या बात है, जबरदस्त कंधारी अनार है। हाँ जी की रेट देता था? 80 रुपये किलो। वाह जी वाह 80 रुपये किलो। कितने किलो की रेट है? 80 रुपये किलो। वाह जी वाह अमरूद तो बड़ा जबरदस्त। बादशाह लोग जिंदाबाद। आ रही सही आ रही। बस करो। ये देखें ट्रैफिक जाम हुई है। ये देखें राशि देखे कितना। ये देखें भी बस सड़क ब्लॉक हो चुकी है। फिरोजपुर रोड गाना। हाँ जी अस्सलाम वालेकुम। बाबा जी और की हाल प्यारे हो? इहदा की रेट जी अंगूर का? अंगूर 400 रुपये किलो। 400 ते इहदा 300। 300 ते सेब? ये 250 है। 250 है 200 ते इहदा की रेट? 300 रुपये। 300 का। 300 रुपये। हाँ जी ਇਹ ਕਿਹੜਾ ਜੀ ਹੈ? ये काला वाइट। ਕਾਲਾ ਵਾਈਟ हाँ जी ਤੇ ਇਹ वो भी अंगूर ही है। ਇਹਦਾ ਕੀ ਨਾਮ? ये सामने ये देखिए ना। काफी काफी। ਕਾਫੀ। हाँ हाँ ਅੱਛਾ आ जाए। ਤੇ ਇਹਦਾ ਕੀ ਰੇਟ ਦੱਸਿਆ ਜੀ? 300 रुपये किलो। 300 ਰੁਪਏ ਕਿਲੋ ਤੇ ਪਾਈਆ ਕਿੰਨੇ ਦਾ ਬਣਿਆ? 80 का। ਚਲੋ ਠੀਕ। डेढ़ सौ रुपये। 150 ਰੁਪਏ ਕਿਹੜੀ ਮਸਮੀ ਹੈ ਕਿੱਥੋਂ ਦੀ? सगोते दी। ਗੋਦੇ ਦੀ। हाँ ਅੱਛਾ पतले पतले छिलके वाली पानी। सौलिए करते हैं। ये देखें भी माशाल्लाह सेब देखें कितना ज़बरदस्त। हाँ जी ये अंगूर है और ये भी अंगूर है। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है बीबी? ठीक है। तो आज ज़बरदस्त चैलेंज के साथ हाजिर हैं। तो अल्लाह पाक आपको सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए। तो ये देखें माशाल्लाह ये अंगूर है और ये अनार है और ये ब्लड माल्टा जिन्होंने कहते हैं ग्रेड फ्रूट और ये मौसमी है। तो आए बिस्मिल्लाह करते हैं तो चैलेंज शुरू करते हैं। तो ये ब्लड मौसमी ये देखें माशाल्लाह निरा खून माशाल्लाह क्या बात है। जिन्होंने खून की कमी हुई होवे वो ब्लड मौसमी खावे। तो ये मौसमी है। ये देखें माशाल्लाह बड़ी ज़बरदस्त मौसमी है। और ये अनार है कंधारी, कंधारी अनार। ये अंगूर है। तो आए ज़बरदस्त चैलेंज शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये ब्लड मौसमी ये देखें माशाल्लाह ज़बरदस्त। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
क्या बात। ये मौसमी है। सुभान अल्लाह। ये अनार है, कंधारी अनार। ये देखें माशाल्लाह कितना जबरदस्त अनार है ये देखें। ये अंगूर है, मोटा अंगूर जिंदा मनक्का बनता है। सुभान अल्लाह। ये खून बनाती है ये मौसमी, ब्लड मौसमी इसको कहते हैं। सुभान अल्लाह, क्या बात है। ये मौसमी दिल के लिए बहुत मुफीद है माशाल्लाह। ये कसोवाल की मौसमी है, कसोवाल की। सुभान अल्लाह। कंधारी नाल की क्या ही बात है। मिठा शहद माशाल्लाह।
हम्म, क्या बात है। मेरे अल्लाह की शान, सुभान अल्लाह। मौसमी मार्डर की क्या ही बात है। ब्लैड मौसमी की क्या ही बात है। कसवाल मौसमी की क्या ही बात है, जबरदस्त। पतली छेल वाली मौसमी माशाल्लाह, पतली छेल वाली। ये देखें, मोटी छेल वाली मौसमी मिठी नहीं होंगी, वो फोकी फोकी होंगी। कसवाल मौसमी की क्या बात। सुभान अल्लाह। क्या बात है। कंधारी नाल की क्या ही बात है।
तो प्यारे व्यूअर्स, बादशाह व्लॉग चैनल को लाइक शेयर कमेंट्स और मेरे नए आने वाले व्यूअर्स सब्सक्राइब लाजमी कर दिया करें। बहुत बहुत मेहरबानी, बहुत बहुत शुक्रिया। अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़। बादशाह व्लॉग जिंदाबाद।